हरा गला सीते समय मैंने एक ऐसी रात देखी जो दबी हुई थी, जिसके कारण तुम अपनी बोलने की शक्ति करना चुके थे। मैंने वो रग खोल दी है, अब शायद तुम बोल सकोगे। क्योंकि तुम पैदाइशी गूंगे नहीं हो। जरूर तुम्हारे साथ कोई हादसा हुआ है। क्या हुआ था बेटा? बाबू! बाबू! मैं खाना लेके आ गया। हरिया! अरे ओ हरिया! तेरा बेटा शंकर आया है तुझे बुलाने को। आया मुकदम नहीं। हाँ मुकदम नहीं। देखो मुझे क्या मिला है? देखो कोयले में कुछ चमक रहा है। तो क्या चमक रहा है? हीरे? क्या हीरे? बोले घर में हीरे? बोले घर में हीरे? मैं बहुत बड़ा आदमी बन गया। मैं बहुत बड़ा आदमी बन गया। चल फिर तू मत देख मुझे कान से हीरे मिले। वाले जब जैसे दोस्त के बाद लौट के आएंगे ना तो उनको जगह और ये हीरे दिखाऊंगा। वो मुझे बहुत से इनाम देंगे। अरे हमारी बड़ी गुल हो जाएगी। अब हम तो जंगल को खूब पढ़ाएंगे, बहुत बड़ा आदमी बनाएंगे। मैं पूरी बस्ती में जाके बोलूंगा। मैं सबको बोलूंगा कि तुमने मेरे माँ बाप को मार डाला। तुम खूनी हो। फिर क्या हुआ बेटा? इंस्पेक्टर साहब, कौन है वो कमीना, वैशी दरिंदा जो हरिया और उसकी पत्नी को मार डाला? बोलो कौन किया है ये खून? अरे हम मुकदम हूँ, इन मजदूरों का भाई बाप हूँ। कौन है जो इस मासूम बच्चे का हलक में चलता हुआ कोयला डाल के इसको हमेशा के लिए गूंगा बना दिया? अब ये जिंदगी भर बोल नहीं सकेगा। मगर ये अंधा नहीं हुआ है, पहचान लेगा गुनहगार को। हम छोड़ूंगा नहीं उसको। शंकर बेटा, पहचान इनमें से कौन है जिसने तेरे माँ बाप का खून किया है? क्या पहचान? क्या इन दोनों ने मारा तुम्हारे माँ बाप को? इंस्पेक्टर साहब, गिरफ्तार कर लो इन दोनों को। कितना चल जा सकता मार डाला हत्यारों को। हाँ, मार डाला। ये साले बहुत खतरनाक वांटेड मुजरिम थे। इन्होंने हम पे गोली चलाई और एनकाउंटर में मारे गए। बहुत अच्छा किया इंस्पेक्टर। कानून ने तुम्हारे माँ बाप की बहुत का बदला ले लिया। आज से हम तुमको पालेगा। आज से हम हूँ तुम्हारा पालनहार।
अरे जो चिड़िया आ गई वो तो आप लोगों की हो गई ना सरकार। सुनो चंदा भाई, हम तो मुंह मांगे कीमत देने के लिए तैयार हैं। अरे भाई मैं तो अपना सब कुछ लुटा दूं इसे छूने के लिए। अरे खबरदार जो कोई आगे बढ़ा और उसे छूने की कोशिश की। कहाँ बोली? हाँ, जब मैं यहाँ आई थी तो मुझे बचाने वाला चंद्र को मार डाला।